आगामी त्योहारों के चलते आज दंगाइयों पर रोकथाम करने के लिए रिजर्व पुलिस लाइन बरेली में पुलिसकर्मियों और अधिकारियों सहित रिहर्सल किया गया, जिसमें अपनी जान की सुरक्षा करते हुए सिखाया गया कि किस तरह दंगाइयों व बलवे के दौरान पुलिसकर्मियों को अपनी जान की सुरक्षा करनी है। इसी दौरान मॉक ड्रिल पर बताया गया कि घायल पुलिसकर्मियों को किस तरह उपचार के लिए लेके जाना है। इसी दौरान वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक व अन्य पुलिस अधिकारी भी इस मौके पर मौजूद रहे। दो भागों में होगी ये भीड़। यह आरोहण पोर्शन में लाठी पार्टी और इस प्रकार बलवाइयों द्वारा काफी पथराव किया जा रहा है लाठी पार्टी पे। और उठाइए थोड़ा और आगे जाए और हल्का उठाइए फायर निकालो 100 मीटर है तो आपका जो 45 डिग्री पे जो आपका सेल है वो 135 मीटर जाता है। तो अगर आप 45 पे करेंगे तो आपका जो सेल है वो दीवार के बाहर चला जाएगा। तो इसलिए आपको उसको या तो 60 डिग्री करेंगे या उसको 30 डिग्री करोगे तब वो जाके 110 मीटर 120 मीटर पे जा पाएगा।